बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूवर्स, उम्मीद करता हूँ कि अब सब खैर व खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद कैसर शाह और आप देख रहे हैं कैसर गोट्स फार्म। तो व्यूवर्स, आज माशाल्लाह आपके लिए स्पेशल गिफ्ट पैक माशाल्लाह 2022 की कुर्बानी पर लगने वाला ब्रीडर टाइप का बकरा है। माशाल्लाह चीज़ चेक करें। आज वीडियो जो बना रहा हूँ, जिस टॉपिक पर बना रहा हूँ व्यूवर्स, आज मैं आपको सिर्फ 1+ क्वालिटी की चीज़ें दिखा रहा हूँ। ये माशाल्लाह एक मेरे पास मेल खड़ा है, यानी कि एक नर खड़ा है। इसकी जो मादर है, यानी कि इसकी माँ है, वो भी मेरे पास मौजूद है। इंशाल्लाह सबसे पहले इसकी क्वालिटी आपसे शेयर करूँगा कि 1+ क्वालिटी में ये कैसे आता है, कौन सी चीज़ इसकी क्वालिटी है जो 1+ क्वालिटी में ये आ रहा है। तो व्यूअर्स, सबसे पहले इसका कलर चेक करें, शाइनिंग वाला कलर है। और माशाल्लाह कानों की लेंथ चेक करें। उसके बाद व्यूअर्स, चिपके सिंग, वाइट आइज़ में नकोड़ा चेक कर लें। माशाल्लाह रियल तोता फेस है। झालर पट्टी चेक करें सुफियान भाई, ये देखें। अभी जो इसकी एज है व्यूअर्स, ये है तकरीबन 5 मंथ का। सही है। माशाल्लाह इसकी जो माँ है वो भी मेरे पास मौजूद है। कितना उसमें दूध है और वो दांतों में कैसी है वो भी इंशाल्लाह इस वीडियो में मैं चेक कराऊंगा। और सबसे पहले मेरी आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, जिन्होंने अभी तक कैसर गोट्स फार्म को सब्सक्राइब नहीं किया, सबसे पहले तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, साथ में घंटी के बटन को दबाएँ ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुँचती रहे। तो व्यूवर्स, ये चेक करें। माशाल्लाह ये चीज़ होती है 1+ क्वालिटी में। ख़ुद आप वीडियो देखें और ख़ुद ही फैसला करें कि वाकई ये 1+ क्वालिटी का बच्चा है या नहीं है। सही है व्यूअर्स। तो इसकी जो एज है वो कंफर्म 5 मंथ का है। तो ये इलाके से मैंने लिया है, कोई मंडी से नहीं ख़रीदा। सही है। इंशाल्लाह इसकी मैं आपको डिमांड भी फाइनल बताऊंगा। आपने बस मेरे साथ वीडियो में जुड़े रहना है। सही है व्यूअर्स। ये चेक करें, लेग इसकी चेक करें। माशाल्लाह ये देखें, अभी बच्चा है, 5 मंथ का अभी बच्चा है व्यूअर्स। तो कानों की लेंथ चेक करें, ये देखें माशाल्लाह नकोड़ा। ठीक है व्यूअर्स। तो कलर चेक करें, ये होती है माशाल्लाह। चेक करें लेंथ और हाइट इसकी चेक करें व्यूवर्स। सही हो गया। तो इंशाल्लाह अब मैं आपको इसकी माँ भी चेक कराता हूँ, उसमें कितना दूध है, मुंह से क्या है और कितनी हाइट में है। अब बस आपने मेरे साथ जुड़े रहना है। सुफियान भाई छोड़ दो और इसकी ना माँ को ले आओ। ये देखें व्यूवर्स, ये देखें व्यूवर्स, अभी दूध भी पी रहा है, आपकी आंखों के सामने है। माशाल्लाह बकरी भी चेक करनी है और माशाल्लाह लाजमी पढ़नी है, क्योंकि आज जो जानवर कैसर गोट्स फार्म वाले आपको दिखा रहे हैं वाकई तारीफ़ के लायक के हैं। ये देखें माशाल्लाह अभी दूध पी रहा है। सही है। खुद आप चेक कर सकते हैं। कम अज़ कम इसका ना तकरीबन 1 kg प्लस में दूध है एक टाइम का, और तकरीबन ये 3 टाइम दूध देती है। सही है ना। तो व्यूअर, क्योंकि ये माशाल्लाह अभी मैं बांध कर तो इसे नहीं रख सकता, ये दूध पी रहा है। ये देखें, ठीक हो गया व्यूअर्स। तो बकरी चेक करें माशाल्लाह अच्छी हाइट में और क्वालिटी में। झालर पट्टी चेक करें सुफियान भाई, ये देखें माशाल्लाह। और तकरीबन जो है ना वो 8 दांत हो रही है ये बकरी अभी। सही है। तो ये जो है ना तकरीबन 15 से 20 दिन की क्रॉस भी हो गई है ये बकरी। तो ये चेक करें माशाल्लाह। ठीक है व्यूवर्स। तो इसकी आपको डिमांड बता दूं, लेकिन आपने मुझसे ये कमेंट में ज़रूर कहना कि कैसर भाई इतने आप रेट क्यों कर रहे हैं। लेकिन भाईजान, जिस मेरे भाई दोस्त को ये चाहिए बच्चा, ये फाइनल जो है आपको 35,000 का मिलेगा। फाइनल 35,000 का। सही है। तो ठीक है व्यूवर्स। तो मैंने आपको माशाल्लाह बकरे का रेट बता दिया है, क्योंकि भाई जो चीज़ 1+ क्वालिटी में आती है, हकीकत यकीन माने, मैं कोई आपसे रेट ज़्यादा नहीं कर रहा। तो अगर ये मंडी में होता तो लोग कम अज़ कम 50,000 इसकी डिमांड करते हैं। यकीन करें या ना करें वो आपका वेल है, लेकिन मैं जो अपने ईमान को हाजिर नाजिर करके कह रहा हूँ कि ये चीज़ है ही ऐसी। सही है। तो माशाल्लाह इस क्वालिटी में जानवर कम अज़ कम जो है ना, अगर हम मंडियों में ख़रीदने जाएँ तो 50 से तकरीबन 60,000 के दरमियान मिलता है। तकरीबन 9 से 10 माह का बच्चा। सही है। मुँह से वो भी खीरा होता है। ये अभी 5 मंथ का है। तो ये बकरी है। ठीक है व्यूअर्स। तो ये आपको फाइनल जो है ना, इसके ज़्यादा डिमांड नहीं कर रहा, ये फाइनल आपको मिलेगी 35,000 की। 20 दिन की क्रॉस हुई है और दूध जो है तकरीबन एक टाइम का 1 kg प्लस है। सही है व्यूअर्स। तो मैंने साथ में आपको रेट भी बता दिया है और कौन सी क्वालिटी वाले जानवर हैं वो भी आपको बता दिया। ये प्योर मक्खी चीने जानवर हैं व्यूअर्स, चाक मदरसा मंडी के मशहूर तोहफे। सही है। लेकिन ये मैंने ख़रीदे मंडी से नहीं ख़रीदे हैं, ये इलाके से ख़रीदे हैं। सही है व्यूअर्स। तो अब आप मुझे इजाज़त दें, इंशाल्लाह मुलाकात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। उस वक्त तक अल्लाह हाफिज़।